गाइस हम आए आंगमो ढाबा केलोंग में और यहाँ पे मिले हमें नॉनवेज मोमोज और हमने जुम्मा मंगवाया है। देखने में तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, कुल्लू मनाली वाली फीलिंग आ रही है यहाँ बैठ के। गाइस सूप बहुत टेस्टी है और नॉनवेज सूप है। अभी मैं तो देखिए गाइस ये जुम्मा जो कुल्लू मनाली में लोग बहुत खाते हैं और मुझे भी बहुत पसंद है। इसकी शक्ल पे मत जाना, इसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है और इसको देखिए बहुत डिलीशियस है सच में।